ક્રિકેટ લીગ અને પ્રો પંજા લીગ પાર્ટનરશિપની જાહેરાત સંપ ગ્રુપે સુપર સિક્સટી લીજન્ડ ક્રિકેટ લીગ અને પ્રો પંજા લીગ પાર્ટનરશિપની જાહેરાત કરી આ પ્રસંગે સંપ ગ્રુપના ફાઉન્ડર અને ચેરમેન રીતેશ પટેલે આણંદ ખાતે 60 લીજન્ડ્સ ક્રિકેટ લીગની જાહેરાત કરી હતી આ પ્રસંગે સંપ ગ્રુપના ફાઉન્ડર અને ચેરમેન રિતેશ પટેલે આણંદ ખાતે સિક્સટી લિજેન્ડ ક્રિકેટ લીગની જાહેરાત કરી હતી આ પ્રસંગે પ્રખ્યાત બોલીવુડ અભિનેતા સુનિલ શેટ્ટી તથા પરવીન ડબ્બાસ અને અભિનેત્રી પ્રીતિ જંગ્યાનીની વિશેષ ઉપસ્થિત રહી ગ્રુપના પ્રતિનિધિઓ રીચા અને અક્ષર પટેલે મહેમાનોનું સ્વાગત કર્યું ગ્રુપના ફાઉન્ડર અને ચેરમેન રિતેશ પટેલ અને જાણીતા અભિનેતા અને સ્પોટના શોખીન સુનિલ શેટ્ટીએ પ્રોજેક્ટ્સ માટે તેમના વિચારો શેર કર્યા જેનો હેતુ યુએસએમાં યુએસટી ટેન માસ્ટર્સની સફળતાના આધારે આંતર રાષ્ટ્રીય દિગ્ગજ ક્રિકેટરોને ભારતમાં લાવવાનો છે આ લીગ માટે દિલ્હી પંજાબ હરિયાણા ઉત્તર પ્રદેશ ઉટરાખંડ મધ્યપ્રદેશ રાજસ્થાન કેરળ બિહાર ઓડિશા હૈદરાબાદ તેમજ આસામ મણિપુર મેઘાલય મહારાષ્ટ્ર અને ગુજરાત સહિતના દેશના તમામ ભાગોમાંથી કુસ્તીबाजोंની પસંદગી કરવામાં આવે છે और रितेश जी के साथ जुड़ना ये हमारे लिए बहुत आ, बहुत ही गर्व की बात है रितेश जी ने ऑलरेडी स्पोर्ट में बहुत कुछ कर रहे हैं और स्पोर्ट को बहुत बढ़ावा दे रहे हैं आप जैसे देख रहे हैं कि हमारी गवर्नमेंट भी स्पोर्ट को बहुत बढ़ावा दे रही है और आज वो हमारे प्रो पंजा लीग में जुड़ गए हैं हमारे साथ आ, और उन्होंने गुजरात फ्रेंचाइजी एक्वायर की है उसके लिए मैं उन्हें बहुत शुभकामनाएं भी देना चाहूँगी और प्रो पंजा लीग को भी शुभकामनाएँ देना चाहूँगी कि एक ऐसे इंसान आज फ्रेंचाइजी ओन करते हैं जिन्होंने स्पोर्ट में इतनी और प्रोपंजा लीग के बारे में हम सभी ने बातें ऑलरेडी की हैं मैं यही कहना चाहूँगी कि ये जैसे प्रवीण ने कहा ये एक ऐसा स्पोर्ट है जिसकी एंट्री लेवल फाइनेंशियल एंट्री पॉइंट इतनी ज़्यादा नहीं है जैसे दूसरे स्पोर्ट्स है प्लस ये हर घर घर में खेला गया है हर बच्चा बच्चा ने खेला है ये स्पोर्ट और अब ये स्पोर्ट की पॉपुलैरिटी ही दिखा रही है कि ये स्पोर्ट कितना बढ़ बढ़ सकता है और जैसे कि रितेश जी ने कहा सिर्फ इंडिया में नहीं इस स्पोर्ट का यही पोटेंशियल है कि ये सारे वर्ल्ड में बढ़े क्योंकि वर्ल्ड में हर एक इंसान खेलता है ये स्पोर्ट और काफी कंट्रीज में ऑलरेडी बहुत पॉपुलर हो चुका है वर्ल्ड की सारी की दुनिया की आंखें जो है आज इंडिया पे है कि आम रेसलिंग का इतना बड़ा लीग जो है आज तक दुनिया में कहीं नहीं हुआ है तो सारी दुनिया की जो एथलीट है आम रेसलिंग एथलीट्स और कंट्रीज है वो सब आज इंडिया आना चाहते हैं तो ये ना सिर्फ गुजरात के लिए हमारे पूरे भारत के लिए एक बहुत बड़ा मौका है इंडिया कैन बी द सुपर पावर एंड द लीडिंग पावर इन आम रेस्लिंग ये एक ऐसा स्पोर्ट है जहाँ पर हमारा ऑलरेडी द वर्ल्ड लार्जेस्ट लीग कहा जाता है सो वी आर वेरी हैप्पी टू बी बीयर विचार और बहुत अच्छा लगा रितेश जी के साथ रितेश में रमत गमत एक्साइटिंग I mean, है सब ग्रुप जो भी कर रहा है बहुत ही एक्साइटिंग है जो करते आए हैं वो बहुत एक्साइटिंग है और आज यहाँ क्योंकि हम अप, अपने देश की बात कर रहे हैं अपनी मिट्टी की बात कर रहे हैं आनंद की बात कर रहे हैं जहाँ से शुरुआत हो रही सिक्सटी बॉल दैट इज टेन ओवर्स वि मोर देन सिक्सटी प्लेयर्स जो लेजेंड्स के साथ है वो जो स्पॉट आई थिंक नितेश भाई की थॉट है वो यहाँ लेकर आया विच इज एब्सुलूटली ब्रिलियंट ऑफ कोर्स क्रिकेट बढ़ता ही जा रहा है और आप हर जगह देखते हो तो क्रिकेट क्रिकेट uh, वाला हुआ लेकिन साथ साथ एक्साइटिंग बात ये भी है मेरे लिए बहुत एक्साइटिंग बात है कि सम गेट्स इन्वॉल्वी द प्रो पंजाली uh, जो पिछले एक या दो साल में ही नंबर टू स्पॉट बन के उभर के आया हुआ विच इज वेरी वेरी एक्साइटिंग क्योंकि मेरा बचपन निकला क्रिकेट खेलते हुए और पंजा लड़ते हुए ही uh, एक ऐसा स्पॉट जो घर घर में खेला जाता है ऐसा स्पॉट जो शायद हर मुक्कड़ में खेला जाता है विच इज विच इज नो बहुत प्रवीण चाइल्ड तो मैं यही चाहूंगा कि वो uh,